हेल्थ से जुड़ी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और दबाइए इस नोटिफिकेशन बेल को ताकि आपको हर प्रकार की दवाइयाँ में सेहत से जुड़ी जानकारी मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनीश और आप देख रहे हैं स्वास्थ्य संबंधित चैनल नव हेल्थ। तो दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं एस्कोरिल एलएस सिरप के बारे में, जो कि एक बहुत ही बेस्ट एक्सपेक्टोरेंट सिरप है। क्योंकि दोस्तों, कफ यानी कि खांसी एक ऐसी कॉमन समस्या है जो कि आपको हर एक मौसम में देखने को मिल ही जाती है, चाहे फिर वह बच्चे हो या फिर बड़े। यह जो समस्या है वह सभी में देखने को मिलती है और इस तरह की जो ज़्यादातर प्रॉब्लम्स हैं वह आपको सर्दी के मौसम में ही अक्सर ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी खांसी की वजह से सीने में दर्द है, सीने में जकड़न बनी हुई है, या फिर आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, या फिर आपको खांसी के साथ साथ बलगम भी आता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। क्योंकि दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको वह सभी बातें बताऊंगा जो कि आपको एक सिरप यूजिंग से पहले मालूम होनी बहुत ही ज़रूरी है। तो जैसे कि एस्कोरिल एलएस सिरप है क्या, इसके यूजेस यानी कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करें, इसमें मौजूदा कंटेंट्स कौन कौन से हैं, इसके मार्केटेड प्राइजेज और साथ में इसके यूजिंग से होने वाले साइड इफ़ेक्ट। और वीडियो के अंत में हम जानेंगे इसके प्रिकॉशंस के बारे में, यानी कि इस सिरप का उपयोग किन किन लोगों को नहीं करना चाहिए। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें, ताकि आपको सभी तरह की स्वास्थ्य संबंधी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि एस्कोरिल एलएस सिरप है क्या और ये काम कैसे करती है। तो एस्कोरिल एलएस सिरप एक ब्रोंकोडायलेटर म्यूकोलाइटिक एजेंट के रूप में उपयोग में ली जाने वाली एक कॉम्बिनेशन दवा है, जिसमें कंपनी ने बेसिकली 3 तरह के एक्टिव इंग्रेडिएंट यानी कि सॉल्ट को यूज में लिया है, जैसे कि लिवोसाल्बुटामोल सल्फेट 1 मिलीग्राम, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 मिलीग्राम और ग्वाइफेनिशन 50 मिलीग्राम। सिरप में मौजूदा ये तीनों ही इंग्रेडिएंट काफ़ी अच्छे और बेनिफिशियल हैं। तो अब बात करते हैं कि ये काम कैसे करते हैं। तो सिरप में मौजूदा लिवोसाल्बुटामोल सल्फेट एक ब्रोंकोडायलेटर है। यह हमारी श्वास नली में मौजूदा अंगों को प्रभावित करती है, जिससे कि श्वास नली की पेशियां ढीली हो जाती हैं, जिससे रोगी को गला खुलने से रुकी हुई सांस खुलकर आने लगती है। इसके अलावा एस्कोरिल एलएस सिरप में एम्ब्रोक्सोल है, जो कि एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। यह श्वास नली और गले में मौजूदा बलगम को तोड़ने में पतला करने का काम करता है, जिससे खांसी आसानी से दूर हो जाती है। और अंत में बात करें ग्वाइफेनेशन की, तो ये एक एक्सपेक्टोरेंट है जो हमारी सांस नली में मौजूदा ग्रंथियों के स्त्राव यानी कि प्रेशर को बढ़ाने में मदद करता है। साथ ही यह चिपचिपाहट को भी कम करता है, जिससे कि बलगम यानी कि म्यूकस तेज गति के साथ खांसने पर फेफड़ों से आसानी से बाहर निकल आता है, जिससे कि इस सिरप का नॉर्मली यूजिंग जैसे कि सामान्य सर्दी खांसी में, जुकाम में, इसके अलावा एलर्जी युक्त खांसी में, अस्थमा में, या फिर आपको खांसी के चलते सांस लेने में तकलीफ होती है, तो आप ऐसे कंडीशंस में भी इस सिरप को यूजिंग में ले सकते हो। इसके अलावा सीने की जकड़न में, गले में तेज खराश होने पर, बलगम वाली खांसी में आदि के इलाज में इस सिरप का यूजिंग बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और अगर हम बात करें इस सिरप की अवेलेबिलिटी और ब्रांड की, तो ये जो प्रोडक्ट है ग्लेनमार्क फार्मेसी द्वारा मैन्युफैक्चर्ड किया बहुत ही बेस्ट एक्सपेक्टोरेंट सिरप है। कंपनी यह सिरप हमें 100 ml की प्लास्टिक बोतल में मात्र 94 रुपीज़ में अवेलेबल कराती है, जिसे आप अपनी ज़रूरत के अनुसार बिना डॉक्टरी प्रिस्क्रिप्शन के बड़ी ही आसानी से परचेज भी कर सकते हो। तो आइए अब जानते हैं एस्कोरिल एलएस सिरप का उपयोग कैसे करें, यानी कि इसकी डोजेस के बारे में। तो फॉर एडल्ट यानी कि जो वयस्क हैं 10 से लेकर 20 ml तक दिन में 2 से लेकर 3 बार तक, और बच्चों में जिनकी उम्र 12 साल से लेकर 17 साल के बीच है, तो ऐसे बच्चों में एस्कोरिल एलएस सिरप की 5 ml से लेकर 10 ml की डोजेज दिन में 2 से 3 बार तक उपयोग में लाई जा सकती है। ध्यान रहे दोस्तों, सिरप डोजेज में 6 से 7 घंटे के बीच का अंतराल अवश्य रखें। और आप जब भी एस्कोरिल एलएस सिरप यूजिंग में लेते हो तो कम से कम 30 मिनट यानी आधे घंटे तक पानी का सेवन बिल्कुल भी ना करें। ऐसा करने से आपको इस सिरप का रिजल्ट और भी ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेगा। तो आइए अब बात करते हैं इस सिरप से जुड़े साइड इफ़ेक्टों के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप यदि सिरप में मौजूदा कंटेंट से एलर्जिक हो, या फिर आप इस सिरप की ओवरडोज ले लेते हो, तो ऐसी कंडीशंस में आपको इस सिरप से कुछ परेशानियां देखने को मिलती है। उन परेशानियों में आपको जैसे कि ड्राई माउथ और थ्रोट यानी मुख और गले का सूखना, एब्डोमिनल पेन यानी पेट दर्द, इंडाइजेशन की शिकायत बनी रहना, स्लीपलेसनेस यानी नींद न आना, नोजिया और वोमिटिंग। इसके बावजूद हाथ पैरों में कंपन व स्किन एलर्जी जैसे कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हैं, जो कि आपको इस सिरप यूजिंग से देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस सिरप से जुड़े प्रिकॉशंस की, यानी इस सिरप को इस्तेमाल करते समय किन किन बातों का विशेष तौर पर ध्यान रखें।
तो जैसे कि अगर आप सिरप में मौजूदा कंटेंट से एलर्जिक हो तो इस सिरप का यूज़ बिल्कुल भी ना करें। इसके बावजूद जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं या फिर छोटे बच्चों को स्तनपान कराती हैं तो ऐसी महिलाएं बिना डॉक्टरी सलाह के ये सिरप यूज़ ना करें। साथ ही जिन लोगों को लीवर से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है तो ऐसी कंडीशंस में भी इस सिरप का यूजिंग हो सके तो अपनी डॉक्टरी देखरेख में ही करें। तो दोस्तों ये थी एस्कोइल एलएस सिरप से जुड़ी कुछ बातें। अगर फिर भी आपके मन में एस्कोइल एलएस सिरप से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो आप हमसे बेफिक्र पूछें। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब देने की। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। मैं बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा। तो तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर।